अदरक, लहसुन, प्याज और दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा 2 गिलास पानी के अंदर डालें और इसको अच्छी तरह से उबालें कि पानी आधा रह जाए। अब इसे उतार कर छान लें और छानने के बाद 1 चम्मच इसके अंदर शहद का डालें और इसको अच्छी तरह मिक्स करके पी जाएं, इस्तेमाल करें। इसका फ़ायदा क्या होगा? सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि आपके ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करेगा, आपके फेफड़ों को साफ करेगा और आज का जब मौसम तब्दील हो रहा है उसमें खांसी, नज़ला, ज़ुकाम को बहुत फ़ायदा देता है। इसको बनाकर इस्तेमाल करें और अपनी सेहत को बेहतर बनाएं।